और आगे बढ़ते खबरों में नागपुर से एक बड़ी खबर सामने आ रही है, जहां पर पहुंचे हुए हैं मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव। और आपको बता दें कि यहां पर निवेशकों से जो है भी बातचीत करेंगे। इस बीच जो है उन्होंने मुलाकात भी की है पीड़ित बच्चों के साथ भी। यहां पर नागपुर से बड़ी खबर इस वक्त आपको बता रहे हैं। बीमार बच्चों को देखने एम्स पहुंचे सीएम ने एम्स में पीड़ित परिजनों का हाल जाना है। कफ सिरप से हो चुकी है अब तक 22 बच्चों की मौत। तो नागपुर पहुंचे मुख्यमंत्री मोहन यादव। इस वक्त ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जहां पर बीमार बच्चों को देखने एम्स पहुंचे सीएम ने एम्स में पीड़ित परिजनों से हाल जाना है। कफ सिरप से अब तक 22 बच्चों की जो है वो मौत हो चुकी है। कल स्वास्थ्य मंत्री भी पहुंचे हुए थे, उससे पहले मुख्यमंत्री मुलाकात कर चुके हैं और आज वो एम्स पहुंचे नागपुर में, जहां पर उन्होंने पीड़ित बच्चों का हाल जाना है। तस्वीरें जो हैं वो सामने आई हैं।